आज हम लोग पढ़ेंगे जानवरों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। ये है शेर, शेर को इंग्लिश में कहते हैं लॉयन। ये है बाघ, बाघ को इंग्लिश में कहते हैं टाइगर। ये है ऊंट, ऊंट को इंग्लिश में कहते हैं कैमल। ये है हाथी, हाथी को इंग्लिश में कहते हैं एलिफेंट। ये है गाय, गाय को इंग्लिश में कहते हैं काऊ। ये है घोड़ा, घोड़ा को इंग्लिश में कहते हैं हॉर्स। ये है लकड़बग्गा, लकड़बग्गा को इंग्लिश में कहते हैं हाइना। ये है लोमड़ी, लोमड़ी को इंग्लिश में कहते हैं फॉक्स। ये है सुअर, सुअर को इंग्लिश में कहते हैं पिग। ये है गधा, गधा को इंग्लिश में कहते हैं डोंकी। ये है हिरन, हिरन को इंग्लिश में कहते हैं डियर। ये है बिल्ली, बिल्ली को इंग्लिश में कहते हैं कैट। ये है कुत्ता, कुत्ता को इंग्लिश में कहते हैं डॉग। ये है बकरी, बकरी को इंग्लिश में कहते हैं गॉट। ये है भेड़, भेड़ को इंग्लिश में कहते हैं शीप। ये है भालू, भालू को इंग्लिश में कहते हैं बियर। ये है जिराफ, जिराफ को इंग्लिश में कहते हैं जिराफ। ये है बंदर, बंदर को इंग्लिश में कहते हैं मंकी। ये है जेबरा, जेबरा को इंग्लिश में कहते हैं जेबरा। ये है कंगारू, कंगारू को इंग्लिश में कहते हैं कंगारू। ये है पांडा, पांडा को इंग्लिश में कहते हैं पांडा। ये है भैंस, भैंस को इंग्लिश में कहते हैं बेफेलो। ये है शाही, शाही को इंग्लिश में कहते हैं पोर्क्यूपाइन। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब।